हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल लिव विथ अस। कैसे हैं आप लोग सब? आई होप यू ऑल आर गुड एंड एन्जॉइंग माय वीडियोस। तो ये मैं वीडियो एक हफ़्ते पहले बनाया था और जिसको मैं आज शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली एक हफ़्ते से मेरा गला ख़राब है, मुझे सर्दी खांसी बुखार हो रहा है एंड आयु की भी तबीयत ख़राब हो गई थी। तो टुडे आई एम फीलिंग लिटिल बेटर। सॉरी, बीच बीच में ये मेरी वॉइस थोड़ी डिस्टर्ब होगी तो आप प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा और मुझे माफ़ कीजिएगा क्योंकि मेरा गला अभी भी थोड़ा ख़राब है। एंड ये ट्यूसडे दोपहर का टाइम है और मैं चाय बना रही हूँ मेरे लिए और मेरे हस्बैंड के लिए। हाँ, तो ये मैं हस्बैंड के लिए और मेरे लिए चाय बना रही हूँ। ये चाय बन के मेरी तैयार है। आज हमारा तेल डे है। हम सब ने बालों में ऑयल लगाया हुआ है। सबकी जंपी हुई है। अभी मेरा सर दुख रहा था तो मैंने अपनी करी, तो आयु की करी, तो जो पकड़ रही मैं आगे सबकी चंपी कर दी मैंने। आकांक्षा ने फिर 10 रुपए भी लिए। और अभी हम लोग देखें मेथी, दोनों हस्बैंड वाइफ मिलके मेथी को काट रहे हैं। तो अभी पत्तियां बीन रहे हैं, सॉरी, पत्तियां तोड़ रहे हैं मेथी की। ये बहुत ही ज्यादा बोरिंग काम होता है। दो जन मिलकर करें तो फटाफट हो जाता है ना। अरे बहुत फटाफट, खासकर जब मैं कर रहा हूँ तब फटाफट। देखो कितने अच्छे से हम लोग मेथी, क्योंकि मैं डंठल और पत्तियों में भेदभाव नहीं करता। हाँ, तो मैं करती हूँ क्या, तो इतनी सारी मेथी हम दोनों ने मिलकर काटी। फ्रेंड्स तुम्हारे फ्रेंड्स आकांक्षा के इसके फ्रेंड्स, मैंने मेजोरिटी ऑफ पत्ती तोड़ी है ना। आप लोग रिलेटिव, बड़े बुजुर्ग, छोटे मोटे सब मेरे ब्लॉग्स देखते हैं। जो देखते हैं सब जो भी देखते हैं, एज ग्रुप के लोग। हाँ, पैदा होते ही लोग देखते हैं ब्लॉग्स इसके। अभी पैदा हुए नहीं कि बस। ये देखो डायपर खोलकर खड़े हैं। ये भी ब्लॉग देख रहा है। क्या कर रहा है? पत्ते हैं इसमें, डंठल ही नहीं। तो आज हमारा पत्ती बीनो कार्यक्रम, पत्ती छाटो। इधर इसमें डंठल है। अरे जरा सी डंठल है। अच्छा, फ्रेंड्स इसको समझाइए। फ्रेंड्स मत बोलो तुम, है ना? क्यों? अरे तुम क्यों? मैं हर बात में फ्रेंड्स थोड़ी ना बोलते। अरे मजा आ रहा है मुझे फ्रेंड्स बोलने में। हाँ बेटा क्या हुआ? लो आप भी आ जाओ। हाँ, क्या हुआ? वो भाग गए। क्या हुआ? क्या हुआ? खेलने में बिजी है आयान जी। चलो, अब मेथी कट गई है। अब मेथी की भाजी बनेगी। आधी मेथी रख दी जाएगी जिसके पराठे बनेंगे। चलिए अब मेथी की भाजी बनाते हैं। ये मेरे हस्बैंड मेथी की सब्ज़ी बनाने के लिए मेथी को इसमें क्रश कर रहे हैं, जिससे मेथी बहुत बारीक बारीक कट जाती है और ज़्यादा पतली भी नहीं होती है ना मोटी होती है, बहुत अच्छे से कट जाती है इसमें बारीक बारीक। तो हम लोग इसी में करके बनाते हैं। और आधी मेथी मैं सुबह मेथी के पराठे के लिए रख दूँगी। चलिए अब हम वॉलमार्ट के लिए निकलते हैं। कुछ ग्रॉसरी शॉपिंग करनी थी इसलिए हम लोग वॉलमार्ट जा रहे हैं। कितना टेम्परेचर हो रहा है? 4 डिग्री। लाइट ऑन करना दो मैं। अभी बाहर कितना टेम्परेचर हो रहा है? बोल दो 4 डिग्री। 4 से 4 बोल दो, फील लाइक 0। आयु से 4 बोलो। अच्छा 1 बोलो। 1 2 3 4 5 6 7 8। Where are you going? Ayu? कहाँ जा रहे हो? Where are you going? Oh, गप्पू, पपी नहीं देंगे। पापी नहीं देंगे। चलिए
हाँ तो गाइस ये हम लोग वॉलमार्ट से घर आ गए हैं एंड मैं आयु के लिए रोटियां बना रही हूँ एंड अभी उसको लिए गरम रोटी बना कर दे रही हूँ उसको। एंड हम लोग अभी वॉलमार्ट से ग्रॉसरी शॉपिंग कर कर ही आए हैं थोड़ी देर पहले ही। एंड मैं उसको रोटी बना कर दूँगी और मेरे हस्बैंड आयान को खाना खिलाएंगे। देखिए वो आयान की खाने की ही तैयारी कर रहे हैं, साथ ही साथ वो मेरी हेल्प भी करा रहे हैं। मेथी आलू की सब्ज़ी उन्होंने ही बनाई थी। कैसे हैं आप लोग सब। एंड ये आज का ब्लॉग है, मेथी के पराठे बना रही हूँ मैं अभी मॉर्निंग में, जो कि मैं कल का ब्लॉग कंटिन्यू कर रही हूँ। कल हम लोग गए थे वॉलमार्ट, वहाँ से हम लोग ग्रॉसरी तो नहीं लेना था, फ्रूट्स ख़त्म हो गए थे। हम लोग एक्चुअली फ्रूट्स लेने गए थे और जो फ्रूट्स चाहिए थे वो उसमें वो हम लोग बनाना वगैरह लेकर आए। तो बस मेथी वगैरह मेथी तो हमने इंडियन ग्रोसरी स्टोर से लेकर आई थी। तो ये देखिए मैं मेथी के पराठे बना रही हूँ। ठंड में आप लोग में से किस किस को मेथी के पराठे खाना पसंद है प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट करके। मुझे मेथी के पराठे या मेथी की पूड़ी मीठे टमाटर की सब्जी के साथ बहुत अच्छी लगती है, तो मैं वो बनाती हूँ। और मेरे हस्बैंड नहीं खाते हैं मीठे टमाटर की सब्जी, उन्हें मीठे सब्जी में और दाल में कोई मीठा पसंद नहीं उन्हें। तो ये उनके लिए गोभी आलू की सब्जी बनाई है मैंने। अभी मैं आपको जब मेरा पूरा पराठे वगैरह सीख जाएंगे तब मैं आपको बताऊंगी कि क्या क्या बनाया है। तो अभी बस पराठे सीख रहे हैं एंड देन उसके बाद मैं सब्जी बनाऊंगी आलू टमाटर मटर की। बहुत टेस्टी लगती है मेथी की पूड़ी या मेथी के पराठों के साथ आप मीठे टमाटर की सब्जी ना, इट्स लाइक चटनी हो जाता है, मीठी चटनी जैसा हो जाता है वो, बहुत टेस्टी लगता है वो। और आप लोगों को मेरे ब्लॉग्स पसंद आ रहे हैं कि नहीं। आज मेरा गला फार बेटर है। हाँ बेबी इधर से हटो, मम्मा काम करे ना किचन में से, जाओ जाओ जाओ। देखो पापा नहीं है वो उनको उससे लगा पापा। तो देख कर ना क्या हो रहा है बाहर देखो। तो चलिए जब मैं पूरा सेक लूंगी फिर मैं आपको बताऊंगी कि कैसे बने पराठे। तो गाइज आप लोग मेथी के पराठे बनाते कैसे हैं मुझे ये बताइएगा। कल ही हम लोग ने मेथी काटी जिसका वीडियो भी मैंने अभी आपको दिखा होगा इसमें थोड़ी देर पहले। क्योंकि क्या है ना कि ठंड में आपको सबको मेथी खानी चाहिए। यहाँ तो यूएस में तो मिलती है मेथी आराम पहले ही मिलने लगती है। तो यही है कि ठंड में सभी को मेथी खानी चाहिए। आप लोग मेथी के पराठे कैसे बनाते हैं मुझे बताइएगा। बट मेरा मानना है, मैंने ना पहले हम लोग क्या तलकर मेथी की भाजी बनाकर देन आटे में मिलाते थे, उससे टेस्ट तो आता है बट इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता जितना कच्ची मेथी के जो पराठे आप सिंपल काट कर उसे डालें देन उस आटे में पराठे में आटे में हल्दी एंड नमक, हल्की सी मिर्च, हल्की सी अजवाइन वगैरह डालें। तो जब आप पराठे सेकेंगे ना उसका अलग खुशबू आएगी। जैसे मेथी के कच्चे जो पत्तियां हैं वो सिकाएंगी, वो अलग टेस्ट देता है, ना कि तलकर बनाओ और वो करो। तो और मेरे को तो मेथी के पराठे सिंपल ऐसे ही अच्छे लगते हैं। कच्चे डाल दो एंड उसमें अजवाइन डाल दी मैंने, उसमें हल्दी डाल दी, नमक डाल दिया एंड थोड़ी सी लाल मिर्च डाली। हरी मिर्च इसलिए नहीं डाली कि आयु भी खाता है, फिर मुंह में आती है उसको तो फिर वो अच्छे से नहीं खा पाता है। एंड दूसरी चीज ये है कि आप इसमें लहसुन अदरक भी डाल सकते हैं कूट कर। मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने जल्दी सान दिया, क्योंकि आयु भी उठे आया था सुबह। जल्दी तो नहीं उठा मगर जब मैं ये कर रही थी तब तक उठे आया था वो, तो मैंने जल्दी से ऐसी करी। मगर आप लहसुन अदरक भी डालें तो टेस्ट अच्छा आता है, बट सिंप्लिसिटी ज्यादा अच्छी लगती है टेस्ट में।
बहुत टेस्टी लगते हैं ये। बाकी मैं सब्जी जो बनाऊंगी टमाटर की, उसमें लहसुन डाल दूंगी, अदरक डालूंगी, आप देख लीजिएगा। थोड़ा सा लहसुन डालूंगी। हाँ बेबी, चलिए तो मिलती है थोड़ी देर में। हाँ तो गाइज़, ये मेरे मेथी के पराठे बनकर रेडी हैं। बहुत अच्छे क्रिस्पी पराठे बने थे। एंड सेम डे ही इवनिंग में, दोपहर में, आयु को बुखार आ गया था। वो सोकर उठा तो बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था वो, उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई था। एंड नेक्स्ट डे मेरे को सर्दी खांसी लग गई। आई डोंट नो कैसे, उसको सर्दी खांसी तो थी नहीं बट मुझे लग गई। ये गोभी आलू की सब्ज़ी बनाई थी। एंड अब मैं टमाटर की सब्ज़ी बना रही हूँ। टमाटर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले पैन में हम थोड़ा सा तेल लेंगे। यहाँ मैं ऑलिव ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। उसमें थोड़े से मैंने मस्टर्ड सीड्स डाले हैं, आप हींग भी डाल सकते हैं। एंड इसमें मैंने जीरा डाला है अब। एंड अब मैं इसमें गार्लिक एंड हरी मिर्च यूज़ कर रही हूँ। और प्याज बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते टमाटर की सब्ज़ी में, तो आप भी इग्नोर कीजिएगा क्योंकि प्याज को अच्छा नहीं लगता। और ये मीठे टमाटर की सब्ज़ी है जिसका टेस्ट मीठी चटनी की तरह आएगा, बहुत ही टेस्टी बनी थी। अब मैंने टमाटोज़ एंड मटर को ऐड कर दिया है इसमें। एंड थोड़ी देर में पकाऊंगी इसको। एंड देन उसमें मसाले ऐड करूँगी। सॉल्ट ऐड किया है थोड़ा सा मैंने, एंड धना पाउडर ऐड किया है, एंड थोड़ी सी लाल मिर्च एंड हल्दी पाउडर, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें हरी मिर्च मिलाई थी तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च मिलाई है जो कि देगी मिर्च है, उसका यूज़ किया है मैंने, जो कि ज़्यादा वो नहीं रहती है, तीखी नहीं रहती है। ये देखिए मेरे टमाटोज़ पक गए हैं। मसाला मैंने बाद में ऐड किया बट पकते टाइम कर दो तो टमाटोज़ बहुत जल्दी पक जाते हैं। एंड अब इसमें जैगरी पाउडर, जिसे हिंदी में गुड़ बोलते हैं, मैं वो ऐड कर रही हूँ इसमें, जिससे सब्ज़ी का कलर बहुत ही सुंदर हो जाएगा। और खाने में भी मेथी के पराठे और मेथी की पूड़ी के साथ हमेशा टमाटर की सब्ज़ी अच्छी लगती है। आप गुड़ ना हो तो आप शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। और ऊपर से मैं थोड़ी सी क्रश कर अदरक डाल रही हूँ। मैंने साथ में नहीं डाली क्योंकि मैं अदरक का स्वाद अगर मुँह में आता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है, इसलिए मैंने ऊपर से थोड़ी सी क्रश कर डाली है अदरक। आप चाहें तो लहसुन और मिर्ची डाली थी उस टाइम पर भी आप अदरक डाल सकते हैं। बहुत टेस्टी बनी थी सब्ज़ी। एंड ये मेरी सब्ज़ी बन के तैयार है। ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का है गाइस। मुझे सर्दी खांसी हो गई और आयु को भी फीवर आ गया था। अभी वो खेल रहा है, टैबलेट में कुछ प्ले कर रहा है। एंड ये लास्ट 2 वीक्स से बहुत ज़्यादा हम लोग की मेरी तबीयत, पहले गला ख़राब था एंड देन सर्दी खांसी हो गई है। स्टिल मेरे को गले में प्रॉब्लम है अभी भी। एंड ये मेरे हस्बैंड अयान को संभाल रहे हैं, उन्होंने आज ऑफिस से छुट्टी ली है। और गाइज़, आपको ये मेरा ब्लॉग कैसा लगा मुझे बताइएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। थैंक यू सो मच। बाय बाय।